आरआरबी रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डे 2019। जी हाँ दोस्तों, तो फ्रेंड्स एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल में। और मैं एक बार फिर हाजिर हूँ आप सभी के सामने आपकी रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डे 2019 से जुड़ी बिग ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ। जी हाँ, तो जैसा कि हम आपसे कह रहे हैं, रेलवे एनटीपीसी एग्जाम 2019 अभी अभी आई बड़ी खबर। जी हाँ, अभी अभी एक बड़ी खबर आ रही है जिसमें कहा जा रहा है कि आपकी रेलवे एनटीपीसी की एग्जाम डेट जो है, जो परीक्षा तिथि है, वो 21 जून को जारी कर दी जाएगी। तो दोस्तों कहाँ से आ रही है खबर और क्या ये खबर सच है, इसकी पूरी जानकारी, पूरी डिटेल हम देखेंगे आज के इस वीडियो में। तो पूरी डिटेल देखने के लिए मेरे संग बने रहिएगा इस वीडियो में एकदम आखिरी तक और एकदम अंतिम तक। और इसी के साथ ही हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप अपने रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डेट एडमिट कार्ड 2019 की अपडेट पा सकते हैं सबसे पहले, वो भी अपने मोबाइल पर, और अपना एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों बिना देर किए बिना लेट किए आइए आगे बढ़ते हैं और आपको लेके चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। लेकिन उससे पहले सभी लोग वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों तक जिन्होंने भी एनटीपीसी की परीक्षा के लिए आवेदन किया है, तो उन तक इस वीडियो को शेयर करके पहुंचा दीजिएगा। और इसी के साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल को, ताकि आपको आपके रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डे 2019 से जुड़ी सभी अपडेट मिल सके सबसे पहले और लगातार। तो दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और आपको सबसे पहले बताते हैं कि किस तरीके से आपको अपना रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डेट एडमिट कार्ड 2019 की अपडेट चेक करनी है। तो फ्रेंड्स, अपने रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डेट एडमिट कार्ड 2019 की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए और पूरी डिटेल लगातार चेक करते रहने के लिए आपको सबसे पहले आना है सरकारीएग्जाम.com पे। याद रहे, ब्लू कलर की वेबसाइट है सरकारीएग्जाम.com, सिर्फ और सिर्फ एक नाम सरकारीएग्जाम.com, जहां मिलती है अपडेट सबसे पहले। सरकारी एग्जाम पे आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एडमिट कार्ड के सेक्शन में और न्यू अपडेट के सेक्शन में एक लिंक दिखेगी आपके रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डेट एडमिट कार्ड 2019 की। इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप आ जाएंगे आरआरबी एनटीपीसी एडमिट कार्ड 2019 के पेज पे। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डेट बहुत ही जल्द होगी जारी, अपडेट सबसे पहले पाने के लिए जुड़े रहे सरकारीएग्जाम.com के साथ। जी हाँ, और दोस्तों अपना एडमिट कार्ड एग्जाम डेट डाउनलोड करने के लिए, चेक करने के लिए आपको इस पेज पे आने के बाद सबसे नीचे आना है यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में। यहाँ की जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिंक दी गई है और आपका एडमिट कार्ड और एग्जाम डेट बहुत ही जल्द जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि मैं आपको खबर ही बता रहे हैं, 21 जून को आपके एग्जाम डेट को जारी करने की यहाँ पे बातें हो रही हैं। तो दोस्तों आइए खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले एक जरूरी जानकारी आप सभी को और दे दें कि जिन्होंने भी आवेदन किया है एनटीपीसी की परीक्षा 2019 के लिए, तो दोस्तों आपकी एनटीपीसी एग्जाम के लिए फ्री में चल रही हैं लाइव क्लासेस। जी हाँ, सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल पे, जिस चैनल पे आप इस वीडियो को देख रहे हैं, उस चैनल पे डेली बेसिस पे चल रही हैं आपकी रीजनिंग की, मैथ्स की, जनरल अवेयरनेस की, करंट अफेयर्स की डेली की लाइव क्लास, जिसे आप अटेंड कर सकते हैं इस पेज की लिंक में से। जी हाँ, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, आपके सामने यहाँ पे पूरा शेड्यूल ओपन है और पूरा शेड्यूल आप चेक करने के लिए किस समय पे क्लास चलती है, किस समय से चल रही है, कब से चल रही है, ये क्लास का शेड्यूल चेक करने के लिए आपको सबसे पहले आना है सरकारीएग्जाम.com पे। और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लिंक लगी हुई है फ्री ऑनलाइन क्लासेस की, जहाँ पे एसएससी, एमटीएस, ग्रुप डी और एनटीपीसी तीनों के लिए ही आपके लाइव क्लासेस का शेड्यूल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ पे पहले बॉक्स से लिंक पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप आ जाएंगे इस पेज पे। और दोस्तों आपके लाइव क्लास की डिटेल चेक करने के लिए डायरेक्ट पेज की लिंक हमने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं और एडमिट कार्ड की भी अपडेट अपनी चेक कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक में से। तो दोस्तों ये तो बात हो गई आपके एडमिट कार्ड एग्जाम डेट की और इसी के साथ ही साथ एग्जाम की तैयारी करने की लाइव क्लास की। अब बात करते हैं उस खबर की तरफ, आपको लेके चलते हैं और खबर की अपडेट बताने के लिए आपको सबसे पहले लेके आए इंडिया टीवी की एक खबर में। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है आरआरबी एनटीपीसी एडमिट कार्ड 2019 रेलवेज टू रिलीज हॉल टिकट ऑन दिस डेट, हियर्स हाउ टू डाउनलोड। जी हाँ, और जब इस खबर को पूरा पढ़ेंगे, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है द आरआरबी इज येट टू डिक्लेयर द ऑफिशियल एग्जाम डेट्स फॉर द एनटीपीसी, द रेलवेज विल रिलीज द एडमिट कार्ड फॉर द एनटीपीसी 2019 एग्जाम बाय द नेक्स्ट वीक। जी हाँ, आपके एनटीपीसी एग्जाम 2019 के लिए एग्जाम डेट अगले हफ्ते जारी करने की बात कही जा रही है। और यहाँ पे दूसरे पैराग्राफ में लिखा हुआ है अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट अपडेट, आरआरबी विल रिलीज द एडमिट कार्ड 4 days बिफोर द एग्जाम डेट इफ रिपोर्ट्स आर टू बी बिलीव्ड, द हॉल टिकट्स फॉर आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम विल रिलीज बाय 21 जून 2019। मतलब दोस्तों यहाँ पे अगर इंडिया टीवी की इस खबर को माने तो यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है, एडमिट कार्ड आपकी परीक्षा तिथि से 4 दिन पहले आएगा और आपकी एग्जाम तिथि और आपकी एग्जाम डेट यानी कि परीक्षा तिथि आपके एनटीपीसी एग्जाम के लिए जारी की जाएगी 21 जून 2019 को। ये हम नहीं कह रहे, ये कह रहा है इंडिया टीवी की खबर। लेकिन दोस्तों अब सवाल उठता है कि क्या ये खबर सच्ची है, क्या यहाँ पे 21 जून 2019 को सच में आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा? तो दोस्तों अभी आपको बता दें, आरआरबी की तरफ से अभी ऑफिशियली कोई भी नोटिस, कोई भी जानकारी आपकी एनटीपीसी एग्जाम डेट को लेकर जारी नहीं की गई है सब। और एक ऑथेंटिक जानकारी के लिए, सच्ची जानकारी के लिए लगातार जुड़े रहिए सरकारीएग्जाम.com के साथ, क्योंकि आपको वहीं से मिलेगी अपडेट सबसे पहले। तो दोस्तों अपने आरआरबी रेलवे एनटीपीसी एग्जाम डेट 2019 एडमिट कार्ड 2019 की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए लगातार विजिट करते रहिए सरकारीएग्जाम.com और बने रहिए हमारे साथ सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल पे। और हाँ दोस्तों, अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए सरकारी एग्जाम के एंड्रॉइड ऐप, ताकि आपको अपडेट मिल सके सबसे पहले, वो भी आपके मोबाइल पर। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे नई अपडेट, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू।